Namaste. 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 Kaise ho aap? Kaise ho aap? I'm so happy. I'm so happy to be back after literally like 2 weeks, right? I know. And the good news is this video has been sponsored by wash, and that is completely Ayurveda based, so that's a good thing, you know. And this video is exclusively about their pain relief oil. This oil has olive oil, kalonji, which is onion seeds, then kukul, which is fragrant resin, and which is also used in the video I did, you remember, and the Samrani cup I had used that had kukul. That is kind
is well known for its miraculous medicinal properties. And when it is combined with herbs like kalonji, onion seeds, it becomes one of its kind in relieving pain and healing the body. So if you really want to heal your body, if you really want to relieve your body from the stress, daily stress, definitely do massage with this oil, balsam oil. They have also written benefits of olive oil, kalonji and kukals. So olive oil is a natural anti-inflammatory agent, and olive oil contains a natural compound called, which may help prevent arthritis related inflammation. Okay, that's kind of compound, you should know. You should, it's okay if you don't know the name. But yeah, olive oil is good for arthritis. Then it's kalonji. It's a powerful anti-inflammatory agent capable of suppressing the chronic inflammation that underlies aging and its many symptoms. It has shown benefits in managing whatever something, arthritis, a highly inflammatory condition. Ability to lubricate and rejuvenate.
ओह माय गॉड, क्या हुआ? ओह प्लीज बैठ जाइए, प्लीज बी सीटेड, और पहले बताओ हुआ क्या? बाप रे, एक्सीडेंट? ओह माय गॉड, कैसे हुआ? बाप रे, आई होप एवरीबडी एल्स इज फाइन. Thank God it was not that severe. But look at the swelling. Your face is swollen. Even I can see some scratches over here. My goodness. और नेक पे भी है. Oh my God. ये तो देखा ही नहीं मैंने. ये साइड में भी है. Oh. Thank God it is just internal injury. Wound नहीं है. अगर wound होती तो फिर scars आ जाते, you know. Thank God. Great, लेकिन it's just swelling. नहीं तो ऐसे ऐसे चली जाएगी. Yeah, good. That's the spirit. दुख रहा है लेकिन. Of course. Just don't worry. Just trust me, okay? So first thing, मैं आपको एक काढ़ा दूंगी, okay? जिससे ये जो जलन हो रही है आपको, ये जो swelling है, pain भी हो रहा है, right? वो थोड़ी देर के लिए कम हो जाएगा. डोंट वरी, बहुत गर्म नहीं है. ओके प्लीज आ करो. अमेजिंग. अब ये बीच बीच में पीते रहना है. ओके तो अभी मेरे पास दो चीज़ें हैं. एक तो ये ठंडा पानी है, इट्स आइस कोल्ड वाटर. ओके और ये गरम पोटली, आयुर्वेदिक पोटली है और बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है, गुनगुनी है. ओके ठंडा पानी जो है उसे हम डायरेक्ट स्वेलिंग पे लगाएंगे. उससे क्या होगा कि वो स्किन नम होगी, आपका पेन, आपका दर्द कम होगा. और गरम पोटली जो है वो हम आपके स्वेलिंग के आजू बाजू के एरिया पे लगाएंगे, उससे सेक लेंगे. और उससे क्या होगा, उससे जो स्वेलिंग में फ्लूइड्स है उसका मूवमेंट चालू होगा और वो वहाँ से निकल जाएंगे और स्वेलिंग थोड़ा कम हो जाएगा. ओके इज दैट ओके? ग्रेट. यू नो हाउ इट वर्क्स, राइट? ओके यू डोंट नो? ओके आई विल टेल यू. सो हमें जब इंजुरी होती है, बी इट इंटरनल बी इट एक्सटर्नल वट एवर इट इज़, सो तब क्या होता है, हमारी बॉडी उस शॉक को रिएक्ट करती है. और वो रिएक्शन में क्या होता है, उस जगह के टिश्यूज़ जो है वो एक प्रकार का केमिकल छोड़ते हैं, फ्लूइड छोड़ते हैं. उससे क्या होता है, वापस फीलिंग आ जाती है. तो वो फ्लूइड को कम करने के लिए थोड़ा गर्म पानी से या फिर गर्म पोटली से सेकना बहुत ज़रूरी है. सो इसलिए हम लोग ये ट्रीटमेंट करेंगे. सो जस्ट डोंट वरी, पहले तो मैं आप पे कोल्ड एंड हॉट थेरेपी करूँगी. ओके फिर उसके बाद मेरे पास एक स्पेशल ऑयल है फॉर पेन रिलीफ एंड स्वेलिंग के लिए, तो मैं वो उससे आपके स्वेलिंग पे और नेक पे मसाज करूँगी. ओके और उसके बाद मैं आपके लिए स्पेशल आयुर्वेदिक पेस्ट बनाने वाली हूँ आपके सामने, तो मैं वो अप्लाई करूँगी आपके स्वेलिंग पे. ऑलराइट इज दैट ओके? ग्रेट.
So just sit back and relax. Think about nothing, okay? Everything's going to be just fine. Alright, so just sit back. Sit back. Okay. Alright. So ye maine liya hai abhi thanda pani. Okay? Thanda pani. Thoda sa please. Peh lena, okay? Ready? Okay. Please be seated. Think about nothing. Thoda sa shock lagne jaisa hoga, but don't worry. This is just therapy. All right. So there you go. It's cold. I know it's very cold. But please, please, thoda sa seh lijiye. I know it's pain. This is the potli. It is not that hot, it's just, you know, lukewarm. Aur main direct swelling pe nahi lagane wali hu. It's going to be, I mean, aaju baaju mein sekne wali hu. Okay? So ready? Kam hua but right? Great. Perfect, perfect. Just perfect. Great. You are doing very well. Superb.
सो ये साइड में भी करती हूँ थोड़ा सा. ओके परफेक्ट. हाँ दर्द कम हुआ राइट? आई वॉज श्योर. आई नो बिकॉज आई एम डॉक्टर. बट येस ऑफकोर्स एक्सपीरियंस मैटर्स अलॉट. Awesome. Now just watch in some time. Swelling बहुत ही ज़्यादा कम हो गई होगी. थोड़ा सा नेक पे कर दूँ. Perfect. अच्छा लग रहा है ना? घर जाने के बाद दो तीन चीज़ें हैं जो ध्यान में रखनी है, एंड दैट इज आपको बहुत ज़्यादा फ्लूइड इंटेक करना है. ओके पानी पी लो, जूस पी लो, बिकॉज वो फ्लूइड से आपका स्वेलिंग कम हो जाएगा. सेकेंड थिंग इज अगर आप बहुत ज़्यादा नमक खा रहे हो तो नमक का इंटेक कम कर दीजिए. नमक ज़्यादा खाने से बीपी हाई होता है, हाई बीपी से अपने शरीर में फ्लूइड्स बढ़ जाते हैं, यू नो स्वेलिंग बढ़ता है. सो उसके लिए नमक कम खाना है. और इवन अदरवाइज नमक का उपयोग कम करें. ओके ग्रेट. सी इट्स लुकिंग मच बेटर, मच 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 बेटर, ट्रस्ट मी. तो भी मेरे पास स्पेशल आयुर्वेदिक ऑयल है. ओके सो उससे मैं आपके स्वेलिंग पे थोड़ा सा हल्का सा मसाज करूँगी, नॉट रफली. ओके फेस पे और नेक पे. इज इट फाइन? ग्रेट थैंक यू. दिस ऑयल इज Sun pain relief oil. Okay. मैंने बहुत थोड़ा सा ऑयल लिया है, बहुत ज़्यादा नहीं लिया है. ओके बहुत हल्का सा मसाज करने वाली हूँ मैं, बहुत प्रेशर नहीं दूंगी. ओके ताकि आपका ये जो पेन ऑलरेडी थोड़ा सा कम हुआ है. उसे ज़्यादा
be good to do, okay? Feeling good? Nice. ये आयुर्वेदिक ऑयल का बॉटल श्योरली लेके जाना घर पे, ओके? और घर पे जाके मम्मी को बोलना कि थोड़ा सा मसाज कर दे, ऑलराइट? ओके, तो अभी मेरे पास ये जो मैंने पेस्ट बनाई है, आई हैव दैट पेस्ट, सी? ओके, तो मैं थोड़ा सा पेस्ट ले रही हूँ हाथ पे, और आपके स्वेलिंग पे जस्ट अप्लाई करूँगी, ओके? नो मसाज विद दिस पेस्ट. ठंडा लग रहा है या चंदन जो है इसमें? करेक्ट, चंदन है. फिर हिंदी में बोलते हैं उसको अम्बा हल्दी, मराठी में बोलते हैं अम्बे हरद, हिंदी में आई गेस अम्बा हल्दी बोलते हैं. तो वो भी मैंने किया था, उसका भी पेस्ट बनाया. वेरी सूथिंग, राइट? आई नो, जस्ट डोंट वरी. आपका जो स्वेलिंग मुझे दिख रहा है अभी तो बहुत कम हुआ है, बट इन जस्ट 2-3 डेज आई थिंक पूरा चला जाएगा, ओके? और थोड़ा सा नेक पे भी लगाती हूँ, ऑलराइट? तो ये बेस जो है अभी जैसे जैसे सूख जाएगा वो गिर जाएगा, ओके? तो उसको अपने आप गिराना है. आप खुद मत निकालो, जैसा ये सूख जाएगा अपने आप गिर जाएगा. ऑसम. थोड़ा सा परफेक्ट, लवली. सो हाउ आर यू फीलिंग नाउ? यू फीलिंग गुड? दैट्स ग्रेट. देखो अभी ये हमने जो ट्रीटमेंट की है दैट इज एक्सटर्नल ट्रीटमेंट. तो अभी ये जो मैंने ट्रीटमेंट किया है दैट्स जस्ट एक्सटर्नल, ओके? आप हमें इंटरनली भी स्वेलिंग को हटाना है, ऑलराइट? तो इसके लिए मेरे पास पाउडर है. वो पाउडर आपको थोड़ी थोड़ी करके, मतलब एक पूड़ी में जो पाउडर है उसका हाफ पोर्शन आपको पानी में मिला के, पानी उबाल के उसको पी लेना है, ऑलराइट? जो मैंने काढ़ा बनाया था वो उसी का था. उससे इंटरनली आपका हीलिंग होगा, ऑलराइट? ये तो एक्सटर्नल था, ओके? और अगर आपको कुछ और लगे तो मेरे पास आ जाइए, मैं अगेन आपका सेम ट्रीटमेंट कर दूँगी, ऑलराइट? बट आई एम श्योर आपका 2 से 3 दिन में क्लियर हो जाएगा, ओके? यू विल बी ऑल फाइन, जस्ट बी पॉजिटिव, ओके? बट वेट, आई विल गिव यू दैट मेडिसिन पाउडर.
तो ये पूरा 8 दिन का कोर्स मैं आपको दे रही हूँ। ये ऐसी पूड़ी है, उसमें जो पोर्शन है उसका हाफ पोर्शन आपको पानी में डाल के वो पानी उबाल के उसे पी लेना है। ओके, ग्रेट, गॉट इट। I wish you a very speedy recovery. All right. Bye-bye.